राजकीय चिकित्सालय में महीनों से लटका ताला, लीलम में ग्रामीणों ने किया प्रदर्शन। राजकीय होम्योपैथिक चिकित्सालय लीलम में पिछले 9 महीने से बंद है, जिसके चलते बुई, पातो, लीलम के लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। नाराज ग्रामीणों ने प्रदर्शन कर नाराजगी जताते हुए कहा कि चिकित्सालय में फार्मासिस्ट, स्वच्छता कर्मी और डॉक्टर के न होने से लोगों को हल्के बुखार पर भी 30 किलोमीटर दूर मुंशियारी जाना पड़ रहा है। ग्रामीणों ने सीएमओ से दूरभाष के माध्यम से बात कर शीघ्र डॉक्टर एवं फार्मासिस्ट नियुक्त करने की मांग की है। साथ ही बुईपातों में सर्दी, जुकाम, बुखार से बहुत लोगों को हो रही परेशानियों के लिए स्वास्थ्य शिविर लगाने की मांग भी की है। जिला अध्यक्ष यूथ कांग्रेस विक्रम दानू ने भी विभाग को पत्र लिखकर तत्काल संज्ञान नहीं लेने पर उग्र आंदोलन की चेतावनी दी है। प्रदर्शन के दौरान चंद्र सिंह, आनंद सिंह, गणेश राम, कृष्ण सिंह, दीपक, नरेंद्र घनघरिया, हरीश बगरी आदि मौजूद रहे। सिंचाई विभाग के मुख्य अभियंता ने आपदाग्रस्त एलधारा का किया स्थलीय निरीक्षण। धारचूला मुख्यालय के लिए पिछले 3 वर्षों से खतरों का सबब बने आपदाग्रस्त एलधारा क्षेत्र में मुख्यमंत्री की घोषणा के अनुसार 20 करोड़ की लागत से सुरक्षा निर्माण कार्य किया जा रहा है। रविवार को सिंचाई विभाग के मुख्य अभियंता चंद्रशेखर सिंह ने एलधारा क्षेत्र का अधिकारियों व कार्य कर रही अरुण कंस्ट्रक्शन कंपनी के कर्मियों के साथ स्थलीय निरीक्षण कर जरूरी दिशा निर्देश दिए। एलधारा का जो स्लाइड हो रहा है तो इसमें हमारी प्लानिंग सबसे पहले ये है कि जो मलबा रुका हुआ है एलधारा उसको साफ करने का है और वो मलबा कहीं नीचे बाजार में ना आ जाए, मंडी बाजार में। तो उसको रोकने के लिए सबसे पहले तो हम एक गैबियन वाल नीचे बना रहे हैं। वो गैबियन वाल जैसे ही पूरी होगी, एक हमारा यहाँ रोड के लेवल पे भी एक बनाने का है, एक यहाँ पे केबिन वाल रोड के लेवल पे बनाएंगे। उसके बाद जो स्लाइड पे मलबा आकर के रुका हुआ है उसको हम काफ़ी स्टिप स्लोप है उसको स्लोप को हम जेंटल करेंगे। तो ये मलबा हटा करके हम जो डंपिंग जोन है उसमें डंप करने का है। जब ये स्लोप जेंटल हो जाएगा तो आधी से ज़्यादा प्रॉब्लम अपने आप ख़त्म हो जाएगी। फिर उसके बाद फिर आगे जो कार्रवाई होनी है उसको किया। जवाहर सिंह नबियाल स्टेडियम के आपदा शिविर में पीड़ित स्वयं बनाएंगे भोजन, प्रशासन ने वितरित किए सिलेंडर और चूल्हे। खोतिला में 9 सितंबर को बादल फटने के बाद लगभग 60 परिवार बेघर हो गए थे, जिसके बाद प्रशासन के द्वारा आपदा पीड़ितों को जवाहर सिंह नबियाल स्टेडियम के राहत शिविर में ठहराया गया है। लगभग 8 माह बाद प्रशासन के द्वारा पीड़ितों के लिए जारी भोजन व्यवस्था बंद की जा रही है। प्रशासन के द्वारा पीड़ितों की मांग पर रसोई गैस व चूल्हा देकर राहत देने की कोशिश भी की गई है। उप जिलाधिकारी दिवेश साशनी ने बताया कि प्रशासन पूरी तरह से आपदा पीड़ितों के साथ खड़ी है, जरूरत पड़ने पर हर संभव मदद किया जाएगा। इस दौरान आपदा संघर्ष समिति के अध्यक्ष नेत्र सिंह कुंवर, नंदा बिष्ट, लक्ष्मी गुंजाल, दीपक बिष्ट, जीवन रोतेला, इंडियन धारचूला गैस सर्विस के विजय चेसर आदि मौजूद रहे। जब से धारचूला में आपदा आई थी अराउंड 8 मंथ्स बैक, हम लोगों ने इन्हें यहाँ पे रिलीफ शेल्टर में रखा गया था जो अराउंड 8 मंथ से फंक्शनल है। हमने 8 महीनों से इन्हें खाना खिलाया गया था ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर के साथ। तो आज हम लोगों को ये डिसीजन लिया था कि हम खाना फ़िलहाल बंद करेंगे, बट उससे पहले हम सभी परिवारों को गैस इंश्योर करेंगे कि गैस, चूल्हा और इससे रिक्वायर्ड सभी चीज़ें मिल जाएं। तो आज अभी हम गैस ऑफिस आए थे और गैस ऑफिस से हमने इन लोगों को चूल्हे और गैस दिलाई है। एंड बाकी कोई भी असिस्टेंस हो आपदा प्रभावित परिवारों को किसी भी तरह से, तो हम लोग उनको हमेशा असिस्ट करने के लिए ऑफिस में बैठे हैं। आज जो है कि जो खोतिला के आपदा पीड़ित थे, मल्ली बाजार के आपदा पीड़ित और सिन्ने खोला के आपदा पीड़ित, मटकन्ना हाट उसके आपदा पीड़ित जो भी लोग थे, यहाँ पर कई महीनों से जो है कि यहाँ शरणालय में बैठे थे। तो हमने आपदा संघर्ष समिति के बैनर तले जो है इनकी मांग को लेकर के लगातार संघर्ष किया। उसका परिणाम प्रशासन ने हमेशा सहयोग करते हुए इनको जो है कि आज जो खाना बनाने के लिए गैस सिलेंडर सब्सिडी में दिया, इसके लिए हम प्रशासन का धन्यवाद करते हैं। और जो लोग छूट गए हैं, हमने मांग की है कि सभी लोगों को जो भी इसमें प्रभावित हुए हैं, आपदा पीड़ित हुए हैं,
उनको जो है कि इस सब्सिडी में गैस सिलेंडर और चूल्हा दिया जाए और इनको राहत पहुंचाई जाए। तो ये इस कड़ी में आज जो है कि प्रशासन ने ये चूल्हा और गैस का सेट जो है दिया है। इसके लिए 14 परिवार अभी नामित हुए हैं। बाकी के जितने भी प्रभावित परिवार हैं उनको भी अगले श्रेणी में दिया जाए, ये हमारी मांग है। और आगे जो इनकी व्यवस्था है, जब तक व्यवस्था नहीं होती है, ये जो शरणालय में रुके हैं इनकी व्यवस्था शरणालय में पूर्ववत की जाए। केवल जो खाने की व्यवस्था है ये स्वयं करेंगे। हम लोग भी इसमें इन लोगों का जो भी होगा दिक्कत होगी उसमें सहयोग करने के लिए साथ में हैं। और प्रशासन का हम धन्यवाद भी करते हैं और आगे भी कार्रवाई इस ढंग से करे और त्वरित रूप से करे। खास करके हमारे उप जिलाधिकारी महोदय ने बहुत अच्छा सहयोग अभी दिया है और आगे भी ये सहयोग करेंगे। ये हम आशा के साथ आज हम यहाँ वितरण में शामिल हुए हैं। फौजी ललित मोहन प्रोडक्शन चैनल का नया गीत धारचूला की रेनू हुआ लॉन्च, जिसे गाया है युवा लोक गायक विशाल ने, जिसके निर्माता हैं फौजी ललित मोहन सिंह, रूही बिष्ट आदि। साथ ही इस गीत को दर्शकों के द्वारा काफी पसंद किया जा रहा है। हाई फाई फैशन तेरा नखरा 6000, ते मिलन एग्यो छोरी धारचूला बाजार। हाई फाई फैशन तेरा नखरा 6000, ते मिलन एग्यो छोरी धारचूला बाजार। मेरी धारचूला की रेनू, मेरी धारचूला की रेनू ते मां दिल आई गे। मेरी धारचूला की रेनू ते मां दिल आई। नामिक गांव में युवक की हत्या के मामले का खुलासा करते हुए थाना नाचनी पुलिस ने एक महिला सहित कुल 3 आरोपियों को किया गिरफ्तार। दिनांक 13/3/2023 को 112 के माध्यम से थाना नाचनी पुलिस को सूचना मिली थी, जिसमें कॉलर सचिन कुमार द्वारा बताया गया था कि दिनांक 13/3/2023 को वह अपने साथी अंकित कुमार के साथ घूमने नामिक गया था, जहां से उसका दोस्त अंकित गुम हो गया। सूचना मिलते ही थाना नाचनी पुलिस द्वारा गुमशुदा अंकित कुमार उपरोक्त की तलाश शुरू कर दी गई। 15/3/2023 को गुमशुदा अंकित कुमार उपरोक्त का शव नामिक रामगंगा नदी के ऊपर लगभग 150 मीटर की दूरी पर गहरी खाई से बरामद हुआ। थाना नाचनी पुलिस द्वारा मृतक का पंचायतनामा पोस्टमार्टम की कार्रवाई की गई। मृतक के पिता जसपाल राम द्वारा अपने पुत्र की हत्या किए जाने के संबंध में थाना नाचनी में तहरीर दी गई थी। तहरीर के आधार पर थाना नाचनी में धारा 302 आईपीसी व SC/ST एक्ट के तहत मुकदमा पंजीकृत किया गया था, जिसकी विवेचना पुलिस उपाधीक्षक डीडीहाट ऑपरेशन परवेज अली द्वारा की जा रही है। पुलिस टीम द्वारा आज नामजद 2 अभियुक्त खुशहाल सिंह कन्यारी व गोविंद सिंह कन्यारी एवं प्रकाश में आई अभियुक्ता मोहिनी देवी को गिरफ्तार किया गया। अभियुक्तों को माननीय न्यायालय में प्रस्तुत कर आगे की कार्रवाई की जा रही है। नामिक में अंकित नामक युवक था, उसकी लाश वहाँ पर बरामद हुई थी। तो उस संबंध में विवेचना जारी है। 3 अभियुक्तों की गिरफ्तारी हो चुकी है और विवेचना के दौरान उनको कल माननीय न्यायालय में पेश किया जाएगा। आगे विवेचना जारी है, आपको अवगत करा दिया जाएगा। सिन्याखोला में कांग्रेस ने निकाली हाथ से हाथ जोड़ो नफरत छोड़ो यात्रा, केंद्र और राज्य सरकार को हर मोर्चे पर बताया विफल। धारचूला देहात के सिन्याखोला में कांग्रेस के ब्लॉक अध्यक्ष भूपेंद्र थापा के नेतृत्व में कार्यकर्ताओं ने हाथ से हाथ जोड़ो नफरत छोड़ो यात्रा निकाली। वक्ताओं ने केंद्र और राज्य सरकार को हर मोर्चे पर विफल बताया तथा देश में आपसी भाईचारा कम होने की बात कहते हुए कांग्रेस पार्टी के द्वारा देश भर में निकाली जा रही हाथ से हाथ जोड़ो नफरत छोड़ो यात्रा की जानकारी दी। इस दौरान महिला कांग्रेस की जिला अध्यक्ष नंदा बिष्ट, लक्ष्मी गुंजाल, कांग्रेस प्रदेश सचिव नेत्र कुंवर, सौरभ मर्तोलिया, विक्रम पारिक, नवनीत रोतेला, दीपक बिष्ट आदि मौजूद रहे। शराब पीकर वाहन चलाने पर मुंशियारी में पुलिस ने वाहन चालक को गिरफ्तार कर वाहन किया सीज। प्रभारी निरीक्षक थाना मुंशियारी संजीव कुमार के नेतृत्व में पुलिस टीम द्वारा चेकिंग के दौरान वाहन चालक हरेंद्र सिंह पुत्र ललित सिंह निवासी नाना सेम थाना मुंशियारी पिथौरागढ़ को शराब पीकर वाहन चलाने पर गिरफ्तार कर वाहन अल्टो को सीज कर दिया गया है। पुलिस के द्वारा क्षेत्रवासियों से स्वयं एवं अपने परिवारजनों की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए तय नियमों का पालन करने की अपील की गई है। साथ ही नियमों का उल्लंघन करने वालों पर सख्त कार्रवाई आगे भी जारी रखने की बात कही गई है। चीन सीमा से सटे दारमा और ब्यास घाटी में बर्फबारी से बड़ी लोगों की मुश्किलें, पेयजल का भी गहराया संकट।
चीन सीमा से सटे दारमा के 14 व ब्यास घाटी के 7 माइग्रेशन वाले गांवों में पिछले कई दिनों से बर्फबारी हो रही है, जिससे सीमा की सुरक्षा में लगे जवान और स्थानीय ग्रामीणों की मुश्किलें बढ़ गई हैं। तापमान माइनस में जाने से जहां पेयजल स्रोतों में पानी जम जाने से पेयजल का संकट गहरा गया है, वहीं बर्फबारी और मलबा आने से कई स्थानों पर मोटर मार्ग भी बंद हो रहा है। गुंजी, कालापानी, नाबीडांग, कुटी और जोलिंगकोंग आदि इलाकों में 6 इंच से 1 फुट तक बर्फबारी हुई है। 65 आरसीसी ग्रिप के द्वारा कुटी से जोलिंगकोंग के बीच सड़क में पड़ी बर्फ हटाने का कार्य किया जा रहा है।